हाय ऑफिशियल। आज मैं आपको Qmobile E4 की एलसीडी जो है उसको रिप्लेस करके दिखाऊंगा। E4 का न्यू मॉडल है, उसकी एलसीडी बड़ी मुश्किल से मिली और मैं आज आपको उसको जो है रिप्लेस करके दिखाऊंगा। चलें तो पहले पॉइंट्स को जो है वो साफ़ कर लेते हैं तो इंशाल्लाह। पॉइंट्स को जो है अच्छी तरह उस पर जो है सोल्डर वायर उस पर अच्छी तरह उनको साफ़ करके लगा लेते हैं। चलें जी, ये तो हो गया। इसके बाद एलसीडी पे जो है सोल्डर वायर, जिसे हम अपनी ज़बान में कली कहते हैं, इसे एलसीडी के पॉइंट्स पे लगाते हैं बहुत ही प्यार से। इसके पॉइंट थोड़े ओल्ड हुए पड़े हैं, इसलिए इन पे जो है ना सोल्डर वायर सही लग नहीं रही, लेकिन इंशाल्लाह। चले मैं वीडियो को थोड़ा सा पास कर देता हूँ ताकि ज़्यादा लंबी ना हो जाए। मैं इसको थोड़ा सा इस पे सोल्डर वायर लगा रहा हूँ, तो फिर इंशाल्लाह वीडियो को दोबारा रिज्यूम करते हैं। चलें जी, तो हमने इसे सोल्ड कर लिए। इसके जो पॉइंट थे वो तो थोड़े से ओल्ड थे, उन पे डस्टिंग हुई हुई थी, तो मैंने कुछ ना कुछ करके उस पर जो है सोल्डर वायर थोड़ी बहुत लगा दी है। चलें तो इसको सोल्ड करते हैं कीबोर्ड पे। E4 के जो न्यू मॉडल आया है उस पर सोल्ड करते हैं इंशाल्लाह, तो फिर देखते हैं क्या बनता है। ये यहाँ पे आ गई। चलें जी, तो इसे बिस्मिल्लाह करते हैं। कर दी। चलें जी, हमारी जो सोल्डिंग है वो हो गई है, तो अब इसे चेक करते हैं कि क्या रिज़ल्ट निकलता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइट आ रही है। चलें इसको दोबारा अच्छी तरह सोल्ड करते हैं और फिर देखते हैं क्या होता है। चलें जी, तो हमने जो है इसकी जो सोल्डिंग है वो कंप्लीट कर ली है। तो ये आप देख सकते हैं, थोड़ा सा जूम करके आपको दिखा दूं।
ये देखिए मैंने इसकी सोल्डिंग कर ली है। आपको सही नहीं दिखा रही है, मेरा मोबाइल का कैमरा यूज़ कर रहा हूँ इसलिए थोड़ी क्लियर नहीं आ रही। तो चलें चेक करते हैं इसको। ये देखें जी एलसीडी ओके हो गई है। पहले थोड़ी ओल्ड थी इसलिए पहले थोड़ा प्रॉब्लम कर रही थी, लेकिन अब ओके है। ये देख लें आप, बिल्कुल ओके है इंशाल्लाह। बिल्कुल ज़बरदस्त हुई है जो इसकी कहते हैं, बिल्कुल ओके है। ठीक है जी, तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो शानी भाई ऑफिशियल के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट और नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।